ठंड के मौसम और खांसी का ऐसा संबंध है कि ठंड आई नहीं कि खांसी की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, ख़ास तौर से बुज़ुर्गों और बच्चों के मामले में। बच्चों को थोड़ी सी ठंड लगी नहीं कि खांसी होने लग जाती है, कभी ज़्यादा नहा लिया तो खांसी हो जाती है, नहा के जल्दी से कपड़े नहीं पहने तो खांसी हो जाती है। कुछ ऐसा ही हाल बुज़ुर्गों का भी होता है, सुबह शाम उनको अक्सर खांसी होती रहती है ठंड के दिनों में। तो ऐसे में अगर डेली दवाई खाएं तो उनको दूसरी प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, क्योंकि दवाइयों के कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। तो सवाल ये उठता है कि राहत कैसे मिलेगी। तो हमारे घरों में बहुत पुराने समय से, हमारी दादी नानी के समय से ऐसे नुस्खे इस्तेमाल किए जाते रहे हैं। उन्हीं में से एक चीज़ है अदरक और गुड़। ऐसी चीज़ है कि आप जैसे ही लेंगे 5 मिनट के अंदर आपके गले को आराम मिलता है, क्योंकि गुड़ जो होता है वो वैसे भी गला जो फंसा हो उसको साफ़ करने और मिठास से राहत पहुंचाने का काम करता है, और अदरक जो होती है वो गर्म होती है, जो अंदर से गर्माहट देती है, तो आपके गले को आराम मिलता है और खांसी कम होती है। तो चलिए मैं बताती हूँ इसको इस्तेमाल कैसे करते हैं, कैसे इसको। तो यहाँ हमने ले लिया है अदरक और गुड़। अदरक जो हमने छील के साफ़ करके रखा था वो लिया है, और ये है गुड़ यानी कि जैगरी। तो सबसे पहले हम गुड़ को ऐसे बारीक कूट के रख लेंगे ताकि ये अच्छी तरह से मिक्स हो सके। और अब हम अदरक को ऐसे कूट के और इसको पेस्ट बना लेंगे अच्छी तरह से पीस के। इसको हम एक कटोरी में लेंगे और थोड़ा सा पानी डाल के हम इसे छान लेंगे ताकि इसके रेशे अलग हो जाएं, नहीं तो गले में फंसते हैं, खासकर बच्चे तब खाने में आनाकानी करते हैं, उनको परेशानी होती है। तो हम इसको छान लेंगे। अब इसके रेशे सारे अलग हो गए हैं और ये इसका रस आ गया है इसके अंदर। अब हम इसे गैस पे पका लेंगे।
अदरक और गुड़ का ये नुस्खा अब इस्तेमाल के लिए तैयार है। आप इसे दिन में 1 से 2 बार खा सकते हैं। अगर बच्चों को देना है तो ये इतना सारा नहीं दे सकते हैं, थोड़ा सा मतलब इसका आधा आप दे सकते हैं। अगर बड़े को खाना है तो पूरा खा सकते हैं। आप भी अपने घर में इसे ट्राई कीजिए और अगर इससे फ़ायदा होता है या आपका जो भी एक्सपीरियंस होता है हमें कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए। और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बाय बाय।